नो बफ चैलेंज पार्ट 2। जिसने ज्यादा डकार मारी वो हार गया। It was at this moment that he knew he fucked up. मेरी एक भी नहीं। बॉटल हो चुकी है खत्म। कितनी डकार मारी? ओनली 3। नहीं, ज्यादा मारी है। 3 ही हुई है। नहीं गाइस, आप काउंट 3 करो। ही हुई है, 3 ही काउंट हुई करो है। आप। जल्दी पी ना। कितनी गैस भरी है इसमें गाइस? नहीं हुई। 5 5 6 4 ही हुई है बस। 6 हुई है। 4 ही हुई है। गाइस आप कमेंट करो चार- काउंट चार करके। हुई। नेक्स्ट कमेंट करना कौन सा कोल्ड ड्रिंक ले।